حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين خالق السماوات والأرضين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد صل على محمد وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين رحمة الله على محبيهم ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل صدق الله العلي العظيم ایک درود پڑھیے محمد و آل محمد اللهم صل على محمد و آل محمد عزیزان محترم مؤمنین کرام السلام علیکم و رحمۃ اللہ ہفتہ وار سلسلہ گفتگو خدا کا شکر ادا کرتا ہوں اس نے ایک بار پھر توفیق دی آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کی گزشتہ روز جمعہ ایک موضوع کا آغاز کیا تھا انشاءاللہ کہ جو موجود تھے اذان عالیہ میں محفوظ ہوگا تھوڑا سا ریکال دیتا چلوں تھوڑا سا خلاصہ یاد دہانی کے طور پہ عرض کرتا چلوں فروع دین میں سے ایک بہت اہم فرق ایک بہت اہم واجب کہ جسے ہم خمس کے نام سے جانتے ہیں کہ ہر مؤمن اس خمس کے معنی کو ڈیفینیشن کو جانتا ہے کہ انسان کی سیونگز میں انسان کے پاس اپنے سال بھر کے خرچ کے بعد جو کچھ اس کی آمدن میں سے بچ جائے اس کے پانچویں حصے کو نکالنا ہم پر واجب ہے اس کام کو خمس ادا کرنا کہتے ہیں اور خمس یعنی پانچواں حصہ یعنی تمام تر باقی ماندہ مال کا 20% حصہ میں نے گزشتہ جمعہ عرض کیا تھا کہ ہم اسی خمس کی عبادت اور اسی شرعی فریضے پر بات کریں گے لیکن ہماری بات اس سے متعلق فقہی مسائل کے بارے میں نہیں ہوگی ہم خمس کی فقہی ڈیفینیشن کو اور فقہی مسائل کو اور تفریعات کو ذکر نہیں کریں گے ہم اس موضوع کو دیکھ رہے ہیں ایک نئے اینگل سے اور وہ اینگل ہے عقائد کا اینگل نظریاتی جہد کہ جب اللہ نے ایک شے کو فرض قرار دیا ہے تو اس کی تھوڑی سی گہرائی مختلف اطراف و جوانب ڈیفینیشن اس خمس کے دو حصے کیسے ہوئے ایک سہم امام ایک سہم سادات یہ ساری چیزیں گزشتہ گفتگو میں عرض کر چکا در حقیقت مجھے آنا تھا جس منزل تک آج وہاں سے بات کا آغاز کروں گا کہ اس خمس نامی شرعی فریضے پر کیا کیا شبہات اور اعتراضات اٹھائے جاتے ہیں وہ اور ان کا جواب آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے تاکہ جب ہم اس عبادت کو انجام دیں تو یقین اور اطمینان کے ساتھ ہر قسم کے شبہے سے ذہن کو پاک رکھتے ہوئے انجام دیں تاکہ ہماری نوجوان نسل ہماری قوم کا نوجوان کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی شبہے کا شکار ہو جائے کسی پروپوگنڈے کا شکار ہو جائے لہذا ان سب باتوں سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اور خلوص نیت کے ساتھ اس عبادت کو کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم دیکھیں کیا اعتراضات کیا شبہات ہمارے کانوں میں بھی پڑتے ہیں بعض لوگ اہمیت دیتے ہیں بعض لوگ اہمیت نہیں دیتے اور عمل کرتے رہتے ہیں لیکن ضروری ہے کہ ذہن سے شبہات کے جالوں کو ہٹایا جائے گزشتہ ہفتے خمس کی ڈیفینیشن تعریف خمس کی تقسیم آپ کی خدمت میں پیش کی تھی خمس نہ دینے والے کے بارے میں روایات کیا کہتی ہیں اس حوالے سے ائمہ سے کچھ تفصیلی مکالمہ آپ کی خدمت میں کچھ احادیث پیش کی تھی آج بات کا سلسلہ یہاں سے جوڑیں گے
کہ اگر تاریخ تشیع پر غور کیا جائے، آمادہ ہیں؟ توجہ میرے ساتھ ہے، آج کی بات کا آغاز کر رہا ہوں، ایک درود پڑھ دیجئے محمد و آل محمد پر، صلی اللہ محمد و آل محمد. اگر تاریخ تشیع پر غور کیا جائے، تشیع کی 1400 برس کی تاریخ ہے، اور خصوصی طور پر زمان غیبت پر غور کیا جائے، اگر متفق ہو تو بتائیے گا، اظہار کیجئے گا اپنے اتفاق کا. اگر اس تاریخ پر غور کیا جائے تو اس پوری تاریخ میں ایک چیز بہت نمایاں ہے، ایک نقطہ ایسا ہے کہ جس میں ملت تشیع منفرد نظر آتی ہے باقی تمام فرقوں اور مذاہب کے مقابلے میں، اور وہ کیا ہے؟ وہ ہے اس ملت کی آزادانہ رائے، اس ملت کی دین کے مطابق رائے، اور اس رائے کو اختیار کرنے میں اور ہر دور میں اپنے دین کو سیاست دانوں کی سیاست سے بچانے میں سب سے اہم کردار کس کا رہا؟ ان بزرگ ہستیوں کا کہ جن کی ہم تقلید کرتے ہیں. تھوڑی سی گہری بات ہے لیکن میں توجہ چاہوں گا آپ سے. میں چاہتا ہوں کہ اس مقدس فریض خمس کی اہمیت ہم سمجھ سکیں، تب جا کر یہ بھی واضح ہو جائے گا کہ کیوں اس پر حملے کیے جاتے ہیں اور در حقیقت ٹارگٹ کیا چیز ہے. تو مختلف زمانے آئے، مختلف حکومتیں، بادشاہتیں، سلطنتیں بنی اور ٹوٹ گئی. ہر کسی کی کوشش یہ رہی کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اپنے ساتھ ملایا جائے، شامل کیا جائے. اگر کوئی ہمارے نظریے کو حق نہیں سمجھتا تو بھی اسے مکر و فریب اور دھوکے سے اپنے ساتھ ملا لیا جائے، اسے اپنی تحریک کا حصہ بنایا جائے. اب ایک دیندار انسان کس کی بات مانتا ہے؟ عالم کی بات مانتا ہے، اپنے مرجع تقلید کی بات مانتا ہے. کوشش کی گئی کہ مرجع تقلید کو اپنے ساتھ ملایا جائے، مگر نہ مال کی لالچ دے کر 1400 برسوں میں ہمیں، ہماری قوم کو، ہماری قوم کے نظریے کو، عقیدے کو، افکار کو خریدا جا سکا، اور نہ خوف زدہ کیا جا سکا. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ ہماری مرجعیت ہر دور میں، اگرچہ شدید مشکلات بھی دیکھے، بہت مشکل وقت بھی دیکھے اور بہت اچھے وقت بھی دیکھے، پوری تاریخ کا خلاصہ پیش کر رہا ہوں، لیکن ایک بات کامن رہی، وہ یہ کہ ہماری مرجعیت کو کبھی دین اور دینداروں پر خرچ کرنے کے لیے اور دینی امور کو، دینی نظام کو، حوزہ علمیہ کو چلانے کے لیے کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑا. آپ کو کوئی مرجع نہیں ملے گا کہ جس نے بادشاہ سے جا کر یا حکومت وقت سے جا کر کوئی ایپلیکیشن دی ہو گرانٹ کے لیے، یہ ہماری این جی او ہے، یہ ہمارا ادارہ ہے، یہ ہمارا مدرسہ ہے، آپ حکومت وقت اس کے لیے گرانٹ دیجیے، آپ اس کے لیے وظیفہ مقرر کیجیے تاکہ اس وظیفے سے ہمارا خرچ چل سکے. اتنے بڑے بڑے دینی ادارے، اتنا بڑا حوزہ علمیہ، یہ سب رواں دوا ہے، مگر کبھی مرجع نے حکومت کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا. جب ہاتھ نہیں پھیلایا تو کبھی مرجعیت حکومت وقت کے پریشر میں بھی نہیں آئی، کبھی مرجعیت نے حوزہ علمیہ کو اور اس کے ذریعے سے عام مؤمنین کو سیاست کی نظر نہیں ہونے دیا، استعمال نہیں ہونے دیا زمانے کی ہواؤں کے آگے، اور یوں اپنی قوم کو سازشوں سے، استعمال ہونے سے بچاتے رہے. سوال یہ ہے کہ ہماری مرجعیت اتنی مضبوط کیسے ہو گئی کہ اسے کبھی ان دینی معاملات کو، ان دینی اداروں کو، اس حوزہ علمیہ کو چلانے میں، اس کے نظام کو رواں دواں رکھنے میں، بہتر سے بہتر بنانے میں کبھی کسی باہر والے کی مدد کی ضرورت نہیں پڑی. وجہ کیا ہے؟
कि इस निज़ाम मर्जियत की रीढ़ की हड्डी और बैकबोन है ये निज़ाम खुम्स। तवज्जो कर रहे हैं, इसकी वजह से हमारी मर्जियत हर दौर में इतनी मजबूत रही कि कभी उसे किसी हाकिम के सामने हाथ नहीं फैलाना पड़ा, उसे कहीं किसी हुकूमत से वजीफा नहीं लेना पड़ा। जबकि इसके मुकाबले में तारीख में आप दीगर गिरोहों को देखें तो बारहां इस बात का शिकार रहे। अब अगर हमें कमज़ोर करना है बहैसियत कौम, बहैसियत मुज्तमा, अगर हमारे इस निज़ाम को कमज़ोर बनाना है, क्या किया जाए? इस निज़ाम में से, इस निज़ाम की माली कुमक करने वाले इस सिस्टम को, इस खुमस को कमज़ोर बना दिया जाए। कैसे कमज़ोर दिए बनाया जाए? कोई एक बंदा या कोई एक ऑर्गेनाइजेशन तो खुमस नहीं दे रही कि उस पर हमला किया जाए, नहीं, दुनिया भर से लाखों की तादाद में आम इंसान हैं कि जो ये शरई वजीफ़ा अंजाम दे रहे हैं। क्या किया जाए? उनकी निगाहों में खुमस नामी इस शरई फरीजे को कमज़ोर कर दिया जाए, इसके तकद्दस को ख़त्म कर दिया जाए। कैसे किया जाए? तरह तरह के शुबहात सामने लाए जाए, तरह तरह के एतराज़ात उठाए जाएँ ताकि मोमिन का इस पर ईमान और अकीदा कमज़ोर हो। नतीजे में बात कहाँ तक पहुँचेगी ये मैंने आपको, आपके सामने पेश कर दिया। तवज्जो कर रहे हैं, लिहाजा जब भी कहीं कभी खुमस पर, असल वाजिब खुमस पर कोई एतराज़ उठाता नज़र आए तो गौर ज़रूर कीजिएगा कि बात कहाँ तक जाएगी। अगर बात पहुँचा पाया हूँ तो एक दुरूद पढ़िए, मोहम्मद व आले मोहम्मद। जब ये तमहीद वाज़े हो गई इंशाल्लाह, तो अब सवाल ये उठता है ऐसा कौन सा एतराज़ खुमस पर उठाया जाता है। चंद शुबहात कुछ गैरों की जानिब से आते हैं, कुछ अपनों ही की जानिब से नादानस्तगी और जहालत के बायस आते हैं। एक बहुत मारूफ शुबहा के जो आता है कि अगर खुमस नामी ये वाजिब, ये शरई फरीज़ा इतना ही अहम होता कि जितनी अहमियत इसे फ़िक्ह जाफरी में दी जा रही है, अगर ये इतना ही अहम होता तो क़ुरान में इसका तज़किरा सिर्फ एक मरतबा ना आता, कई मरतबा तकरार से इसका ज़िक्र किया जाता। आप में से बाज़ ने ये एतराज़ कहीं कभी सुना होगा या हो सकता है ज़िंदगी के किसी मोड़ पर सुन ले, मगर ज़रूरी है कि हम जवाब से लैस हों, हम इत्मीनाने कल्ब के साथ अपनी इबादतों को अंजाम दें। अगर खुमस इतना ही अहम होता, पूरे कुरान को खंगाल लीजिए, सिर्फ एक मरतबा लफ्ज़ खुमस इस्तेमाल हुआ वो इसी आयत खुमस में जो आपकी खिदमत में, जिसकी तफसीर पिछले दर्स में पेश की, तो अगर इतना ही अहम माली वाजिब फरीज़ा होता अल्लाह की निगाह में तो फ़कत एक मरतबा तो तज़किरा नहीं करता। एतराज़ वाज़े है। अब आइए इसके जवाब पर। पहली बात तो ये कि कुरान में अदद कभी किसी चीज़ की अहमियत और फजीलत का तायुन नहीं करता। चाहे कोई चीज़ एक मरतबा तज़किरा की जाए, चाहे कोई चीज़ तकरार के साथ ज़िक्र की जाए, अगर कुरान में कोई शय एक बार भी ज़िक्र हो गई तो ये गुमान न किया जाए कि कोई कम अहम सी बात थी, अल्लाह ने एक बार कर दी। नहीं, ये कुरान मजीद है, ये वो मुख्तसर और जामे किताब है कि जिसे क़यामत तक की हिदायत का काम करना है, तो इसमें अदद माना नहीं रखता। इसमें किसी शय का तज़किरा होना ही उसकी अहमियत के लिए काफ़ी है, वगरना आप जवाब दीजिए कि आपकी निगाह में मेरे रसूल का मकाम ज़्यादा है या नबी खुदा मूसा का रुतबा ज़्यादा है। जबकि आप कुरान खोलकर तमाम तब आयतों को देख लीजिए, अगर मेरे नबी का नाम कुरान में 4 से 5 मरतबा जिक्र हुआ है, नबी अल्लाह मूसा का नाम गिरामी कुरान में 10ियों मरतबा तकरार किया गया, तो क्या फ़कत तादाद में ज़्यादा तज़किरा होना, क्या फ़कत ज़्यादा मरतबा जिक्र आना, क्या किसी चीज़ की अहमियत के कम या ज़्यादा होने को डिसाइड कर सकता है? ये एक जवाब कि कुरान में
कितनी बार जिक्र हुआ ये अहमियत को डिसाइड नहीं करता। क़ुरान में कोई चीज़, कोई फरीज़ा, कोई वाजिब जिक्र हो गया, यही उसकी अहमियत को समझने के लिए काफ़ी है। तवज्जो है। इससे बढ़कर एक बात, क़ुरान में लफ्ज़ ज़कात कितनी बार इस्तेमाल हुआ जाकर देखिएगा, 25 मरतबा 25 टाइम्स क़ुरान में ज़कात का तज़किरा आया। आप मुफस्सिरीन किराम से पूछिए यहाँ ज़कात से मुराद क्या है, जहाँ जहाँ वह अकीमुस्सलात व आतुज़्ज़कात, व अकीमुस्सलात व आतुज़्ज़कात, हर जगह तज़किरा आता रहा। आप मुफस्सिरीन से पूछिए यहाँ ज़कात से क्या मुराद है, आया वो माली वाजिब मुराद है कि जो निकाला जाता है मखसूस शराइत के साथ, जिसे हम ज़कात शरई कहते हैं। नहीं, मुफस्सिरीन के बड़ी तादाद ने लिखा कि यहाँ लफ्ज़ ज़कात ख़ास तौर से उस वाजिब के लिए इस्तेमाल नहीं होता जिसे हम ज़कात कह रहे हैं, बल्कि हर किस्म के सदक़े, हर किस्म की माली अदायगी, हर वो माल जो अल्लाह की राह में दिया जा रहा हो, खर्च किया जा रहा हो, उसे ये लफ्ज़ ज़कात कुरान में अपने अंदर शामिल करता है। तो अगर इस एंगल से देखिए तो खुमस भी चूँकि एक माली वाजिब है, एक माली फरीज़ा है, लिहाजा उन तमाम आयतों में जहाँ ज़कात पर ताकीद आई है, गोया के अल्लाह की राह में माल खर्च करने की ताकीद आई है, और ये तमाम मवारिद अपने अंदर खुमस को भी शामिल कर लेंगे। अगर बात पहुँच गई, जवाब वाज़े है, तो मिलकर एक दुरूद पढ़ दें मुहम्मद वाले में। इज़्ज़त मोहतरम, तरतीब शुभात की कुछ ऐसी है कि पहले आसान आसान शुभात, आहिस्ता आहिस्ता हम गहराई में उतरेंगे इंशाअल्लाह, बस तवज्जो आपने मेरे साथ रखनी है। एक और शुभा जो गैरों की जानिब से एतराज़ उठाया जाता है, बहुत बार हमें यूनिवर्सिटी में इस किस्म की डिबेट देखने मिलती है, हमारे सामने ऑफिसेज में, मुख्तलिफ इदारों में, दोस्तों की गैदरिंग में इस तरह का सवाल हमसे किया जाता है, वो ये कि फ़िक़्हे जाफ़रिया खुमस को तो बड़ी अहमियत देता है, लेकिन ज़कात जैसे शरई फरीज़े को हम अहमियत नहीं देते। ये इतराज़ तो आप में से अक्सर ने कहीं ना कहीं सुन रखा होगा कि आप लोग खुमस को बड़ी अहमियत देते हैं मगर ज़कात को आप लोग लिफ्ट नहीं कराते। इसका जवाब क्या है? पहली बात तो ये कहना दुरुस्त नहीं है कि हम ज़कात को वल अयाज़ु बिल्लाह कम अहम समझते हैं। खुदा का कोई हुक्म हमारी निगाह में कम अहम नहीं है। अगर ऐसा होता तो हमारे उलमा और मुहद्दिसीन ने अपनी अहादीस की जमा आवरी में, अपनी अहादीस की किताबों में, वसाइलुश शिया और बिहारुल अनवार और काफ़ी जैसी किताबों में, हमारी बुनियादी किताबों में किताब ज़कात नामी पूरे पूरे चैप्टर कायम नहीं किए होते, बाकायदा चैप्टर्स नहीं लिखे होते, अहादीस जमा नहीं की होती इस बात में उस शख्स की, उस शख्स के बारे में कि जो ज़कात को तर्क करे, जो ज़कात ना अदा करे उसका क्या अंजाम होगा, उसे क्या सज़ा मिलेगी। उलमा ने पूरे पूरे अबवाब लिखे हैं, अहादीस जमा की हैं, और आज भी हमारे फुकहा मुज्तहिदीन अपनी अबहाथ में बाब ज़कात पर तवील बहस करते हैं। मसला क्या है, मामला क्या है? मामला यह है कि मिंबर से ज़कात के बारे में बहुत ज़्यादा तफसीलात बयान नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्या इसलिए कि हम उसे कम अहम जानते हैं? नहीं, वजह यह नहीं है। वजह यह है कि फ़िक़्हे जाफ़री में ज़कात चंद मखसूस चीज़ों पर वाजिब है, और वाजिब उस वक्त है जब वो मखसूस चीज़ें एक ख़ास क्वांटिटी और निसाब तक पहुंच जाएं। वो मखसूस चीज़ें कौन सी हैं? गल्लाते अरबा, चार किस्म के गल्ले हैं जिसमें किशमिश है और दीगर इस तरह की चीज़ें हैं। अनआम सलासा, तीन किस्म के जानवर चौपाए, मसलन गाय, बैल, भेड़ बकरियाँ और ऊँट, और इसी तरह दो तरह की करेंसीज, वो कौन सी हैं? सोने और चांदी की करेंसीज। टोटल कितनी चीज़ें हो गई, कितने मवारिद हो गए? चार, तीन और दो। चार किस्म के गल्ले, तीन किस्म के जानवर और दो किस्म की करेंसी, टोटल ये नौ चीज़ें हो गई। सोने चांदी को मिलाकर
कि जिस पर फिक्हे जाफरिया में ज़कात वाजिब होती है, हर किस्म के सोने चांदी पर भी नहीं होती, किसी के घर में ज्वेलरी पड़ी है सोने या चांदी की, तो उस पर हमारे यहाँ ज़कात नहीं है। ज़कात कब है? ज़कात उस सोने या चांदी के सिक्के पर है कि जो करेंसी के तौर पर राइज हो, जिसका ज़माना अब नहीं रहा। ये उस वक्त था कि जब सोने और चांदी के दिरहम और दीनार बाकायदा मार्केट में जिनसे ट्रेडिंग की जाती थी, करेंसी के तौर पर इस्तेमाल किए जाते थे। ये सारे मवारिद वो हैं। अच्छा, इनमें से बहुत से मवारिद आज भी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल और काबिल अमल हैं। किसके लिए? एक शख्स के जो कैटल फार्मिंग करता हो मसलन, एक शख्स के जो अनाज का काम करता हो मसलन, तवज्जो कर रहे, जो अनाज उगाता हो मसलन या अनाज का काम करता हो। लेकिन आम लोगों के लिए, अवामुन्नास के लिए ये चीज़ें आम तौर पे इतनी मकदार में पाई ही नहीं जाती कि वो निसाब और उस क्वांटिटी तक पहुँचे कि फिर मुझ पर ज़कात वाजिब हो। शहरी लोगों की ज़िंदगी में ये मवारिद नहीं आते, लिहाजा ज़िक्र भी कम किए जाते हैं। तवज्जो कर रहे हैं, लिहाजा ज़कात के मुकाबले में हमारे मनाबिर से खुमस का ज़्यादा तज़किरा करना और उसके मसाइल की ज़्यादा तफसील बयान करना इसलिए नहीं है कि हम वल अयाज़ु बिल्लाह ज़कात जैसे मुकद्दस फरीज़े को कम अहम जानते हैं, बल्कि ये इसलिए हैं क्योंकि लोगों की प्रैक्टिकल लाइफ में खुमस से रिलेटेड मसाइल ज़्यादा मुबतला बे हैं, ज़्यादा दरपेश आते हैं। अगर बात पहुँच गई, जवाब वाज़े है, तो मिलकर एक और दुरूद पढ़ दीजिए। तीसरा और एक और शुभा जो बहुत ज़्यादा पुराना नहीं है, लोग आकर कहते हैं कि जनाब रसूल की ज़िंदगी में रसूल ने क्यों खुमस को वाजिब नहीं किया, मौलाए कायनात ने क्यों खुमस को वाजिब नहीं किया, इमाम हसन और इमाम हुसैन की ज़िंदगी में क्यों अइम्मा ने खुमस का तज़किरा नहीं किया, क्यों हमें खुमस पर रिवायत मिलती है छठे इमाम से, सातवें इमाम से, आठवें इमाम से, नवें दसवें इमाम से, इब्तदाई दौर इमामत में क्यों हमें खुमस नामी ये अहम तरीन फरीज़ा, जो कि हमारी निगाह में, मेरी और आपकी निगाह में अहम है, क्यों हमें इब्तदाई दौर इमामत में नज़र नहीं आता? सवाल वाज़े है, जवाब कुछ यूं है कि पहली बात तो ये कि ये सवाल करने वाला वो होगा कि जिसका अकीदा इमामत दुरुस्त नहीं होगा। सवाल करने वाले का ये सवाल बता रहा है कि इमामत का अकीदा उसके लिए वाज़े नहीं है, उसके दिल में रासिख नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारा तो बहुत ही बुनियादी अकीदा है, हमारा मानना है, हमारा नज़रिया है, ईमान है। किस बात पर? कि अव्वलुना मुहम्मद, औसतुना मुहम्मद, आखिरुना मुहम्मद, वकुल्लुना मुहम्मद। दुरूद पढ़े मुहम्मद वाले। हमारे लिए शरीयत का कोई हुक्म, कोई बात, चाहे पहले अली से मिले चाहे ग्यारहवें अली से मिले, हमारे लिए ये दोनों अहकाम एक ही जितनी अहमियत रखते हैं। तो लिहाजा आइम्मा के अदवार में तफरीक करना इस एतबार से कि अगर खुमस इतना बड़ा फरीजा था तो इमाम हसन और इमाम हुसैन ने क्यों जिक्र नहीं किया, इमाम काजिम ने क्यों किया, ये सवाल अपने आप में दुरुस्त नहीं है। तवज्जो कर लें, पहली बात। दूसरी बात, आपसे किसने कहा कि इन हस्तियों के दौर में खुमस नामी माली फरीजा नहीं पाया जाता था? गैरों की किताब में, उनकी कुतुब में रसूल के वो खतूत मौजूद हैं जो रसूल ने इस्लाम लाने वाले नए कबीलों को लिखे, जिनमें खुमस नामी फरीजे का जिक्र किया। वक्त नहीं है, वरना एक एक हदीस तफसील से पढ़ के सुनाता। कोशिश है आज इस मौजू को समेट दें, मुकम्मल कर दें। इमाम अली ने अपने दौरे, ज़ाहरी दौरे हुकूमत में खुमस नामी इस फरीजे का तज़किरा किया। इमाम हसन और इमाम हुसैन के दौर में शायद आपको तज़किरा न मिले। क्यों ना मिले? क्योंकि हुकूमत बनू उमैया की है। बनू उमैया लोगों को ये इजाज़त ही नहीं देते थे
कि आले रसूल का ये हक, ये खुमस नामी फरीज़ा जानते सब थे, क्या है, कितना है, किसका हक है, सब जानते थे, मगर कभी उन्होंने लोगों को इतनी आज़ादी ही ना दी कि लोग खुमस अदा करें और इमाम तक उनके इस हक को पहुँचाएँ। असलन अगर तारीख़ का तफसील से मुतालिया किया जाए तो इन लोगों की स्ट्रेटजी थी कि जो इमामत से करीब लोग हैं, इमाम हसन के करीबी लोग हैं, इमाम हुसैन के चाहने वाले मानने वाले, जिसके बारे में एक बार ये डिस्कवर हो जाता कि ये शिया है, उसका बैतुल माल से माली वजीफ़ा काट दिया जाता था। क्यों? ताकि इमाम के चाहने वालों को तंगदस्ती में रखा जाए। जब चाहने वाला तंगदस्ती में होगा तो कभी माल अपने इमाम तक नहीं पहुंचा पाएगा, जब इमाम तक माल नहीं पहुंचा पाएगा तो इमाम वल अयाज़ु बिल्लाह उनकी निगाह में दुनियावी और माली एतबार से कमज़ोर रहेंगे। इमाम हसन ने इस मुश्किल का सद्देबाब किया था, जब सुलहनामा लिखा जा रहा था इमाम ने एक शर्त रखी थी कि फलां कबीले का जो माल बैतुल माल के लिए आएगा वो सारा का सारा मेरे और मेरे चाहने वालों के हक में तकसीम किया जाएगा, ताकि चाहने वाले इस माली तंगदस्ती से निकल सकें। अब जब चाहने वाला है ही तंगदस्त, हुकूमत की जानिब से उसके माली वसाइल जब्त किए जा रहे हैं, तो नौबत ही कहाँ आएगी कि उसका माल बचे कि जिसमें से वो खुमस निकाले। यही वजह है ना कि जब पांचवें इमाम तक बात आई तो हालात चाहने वालों के लिए बेहतर होते चले गए, लोगों के माली वसाइल, चाहने वालों के, शियाओं के माली वसाइल बढ़ना शुरू हुए। अब लोगों के लिए खुमस मुबतला बेमसला बना, अब लोगों के पास एक्सेस अमाउंट बचने लगा। लिहाजा हमने देखा कि लोगों ने इमाम से सवाल किया, आइम्मा ने लोगों को तालीमात दी और सैकड़ों की तादाद में हमारे पास खुमस के बाब में अहादीस यूं पाई जाती हैं। अगर बात पहुंच गई हो, यकीनन ये तफसील नहीं है, खुलासा है, वो एक एक रिवायत आपकी खिदमत में नहीं पेश कर सकता कि जो इस मौकिफ़ की तायीद करे। उम्मीद है कि एक पिक्चर, एक खुलासा आपके लिए वाज़े होगा। एक दुरूद पढ़ दें मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। आखिरी और सबसे नाजुक शुभा, सबसे ख़तरनाक शुभा, इसे ख़तरनाक क्यों कह रहा हूँ, कई वजूहात हैं। अगर गुज़िश्ता जुमे की तमहीद जिन्हें याद हो, वजह यह है कि यह शुभा गैरों की जानिब से नहीं उठाया जाता। अब जिस शुभे का तज़किरा कर रहा हूँ वो अपनों ही में से कुछ नादान दोस्त आपके सामने पेश करेंगे। और ये इतना ख़तरनाक क्यों है? मौला अली का वो फरमान फिर याद दहानी के लिए अर्ज़ कर दूँ। नहजुल बलागा में मौला ने शुभे की डेफिनेशन बताई, फरमाया सुम्मियत शुभत शुभतन लिअन्नहा तशबहुल हक। शुभे को शुभा कहते ही इसलिए हैं क्योंकि वो हक बात से बहुत ज़्यादा मुशाबहत और मुमाथलत रखता है, हक बात से बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटी रखता है। लिहाजा आम इंसान के बस में नहीं होता कि वो हक और बातिल में फ़र्क कर सके। यानी क्या, अगर इसकी एप्लीकेशन करें तो आले मोहम्मद के चाहने वाले को किसी शायर के गज़लिया अशआर से बहकाना आसान नहीं है। इसे बहकाया जाएगा तो बहकाने के लिए इसके सामने इसी के इमाम की किसी रिवायत को लाया जाएगा। तवज्जो कर रहे हैं? वो अलग बात है कि रिवायत इमाम ने फरमाई न फरमाई, फरमाई तो किस कॉन्टेक्स्ट में कही, कौन बताएगा कि इस रिवायत का मतलब क्या है, इसकी तफसीर क्या है, इस रिवायत को इसी चैप्टर, इसी मौजू से रिलेटेड दीगर तमाम रिवायात के साथ जमा किया जाएगा फिर जाकर इससे मतलब निकाला जाएगा, वो सारी बातें अपनी जगह। मगर जब किसी आले मोहम्मद के चाहने वाले को बहकाना हो तो सबसे आसान तरीका क्या है कि उसके इमाम के किसी जुमले को उसके सामने रख दिया जाए। तवज्जो कर रहे हैं? लिहाजा अब जो शुभा पेश कर रहा हूँ, ख़तरनाक तरीन शुभा इस बाब में, क्योंकि ये अपनों की जानिब से उठाया जाता है और अइमा की रिवायात पेश करके उठाया जाता है। आपने यकीनन सुना होगा, जब भी कहीं तकलीद को मानने वाले अफराद उनका सामना हो उनसे के जो तकलीद के मुमकिन हैं, जिन बातों को डिस्कस किया जाता है उनमें एक बहुत बड़ा मुद्दा ये होता है
कि अइमा ने तो खुमस अपने चाहने वालों पर हलाल कर दिया था, नतीजा क्या लेते हैं? इमाम ने तो खुमस वाजिब रखा ही नहीं, लिहाजा ये लोगों की अपने ईजाद है, लोगों ने अपने उमूर को संभालने के लिए सिलसिला बना रखा है, वरना इमाम ने तो अपने चाहने वालों से इस खुमस को उठा लिया था, ये वाजिब रखा ही नहीं था, हलाल कर दिया था। दलील क्या है आपके पास? कहेंगे दलील अइमा की रिवायत है। और रिवायतें कौन सी हैं? वसाइलुश्शिया का उर्दू तर्जुमा लाया जाएगा और आपको फ़लानी जिल्द की फ़लाने बाब की फ़लानी रिवायत दिखाई जाएगी। ये देखो इमाम क्या कह रहे हैं कि जहाँ तक खुमस का ताल्लुक है तो हमने अपने शियाओं के लिए मुबाह कर दिया है। वो देखो फ़लाँ दूसरी रिवायत में इमाम ने अपने चाहने वाले से फरमाया, जब उसने पूछा इमाम ने बताया कद अहललना लक, हमने तेरे लिए ये माल खुमस हलाल कर दिया है, तो खुमस तो इमाम ने हलाल कर दिया, मुबाह कर दिया, अब कौन सा वाजिब? सवाल वाजे है, शुभा यकीनन आपने कहीं ना कहीं ज़िंदगी में किसी मौके पर सुना ज़रूर होगा। तो आइए इसकी तरह गहराई में उतरते हैं, बात की हकीकत क्या है। और यकीनन बात की हकीकत तक उस वक्त तक नहीं पहुंचा जा सकता जब तक खुद हदीस के जुमलों को ना देखा जाए। मैं आपकी खिदमत में वो हदीस पेश करता हूँ जो आम तौर पर पेश की जाती है इस शुभे की ताईद में, और मैं उसकी तफसीर आपकी खिदमत में पेश करके आपकी जहमतों को तमाम कर दूंगा। एक दुरूद पढ़िए मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अहमद इब्ने इसहाक एक शख्स है कि जिसने तौकीअ में कुछ सवालात लिखे। तौकीअ किसे कहते हैं? बुज़ुर्ग यकीनन जानते हैं, जवान दोस्तों के लिए रिपीट कर रहा हूँ। ज़माने ग़ैबते सुग़रा में जो कुछ सवालात और बातें नायबीन ख़ास के ज़रिए बारहवें इमाम तक भेजी जाती और उनका जवाब ख़ुद इमाम के कलम मुबारक से आता, उन खतूत को तौकीआत कहा जाता है। एक शख्स है अहमद इब्ने इसहाक, इसने कुछ मुख्तलिफ मौजूआत पर सवालात जमा किए और नायब ख़ास के ज़रिए इमाम तक पहुंचा दिया। इमाम की ग़ैबत सुग़रा का दौर है, इमाम की जानिब से अलग अलग बातों में जवाब आया। ये वही तौकी है कि जो इस जहन से बहुत अहम है कि इसी तौकी में हमें तकलीद पर दलील भी मिलती है कि सवाल करने वाले ने पूछा था, मौला आप तो ग़ैबत में हैं, जब कोई मामला दरपेश आए तो किससे रुजू करें, किससे अपने दीन की रहनुमाई लें? तो इमाम ने फरमाया था वो मशहूर हदीस, व अम्मल हवादिसुल वाकईया, जहाँ तक पेश आने वाले वाकयात और हादिसों, हवादिस की बात है, ये अरबी वाला हादिस है, यानी कोई भी वाकया जो दरपेश आए क्या करो, फरजऊ फीही इला रुवात हदीसना, तो उस वाक़े में हमारी राय जानने के लिए हमारी हदीस के रावियों, हमारी हदीस के उलमा यानि मुज्तहिदीन इज़ाम की तरफ रुजू करो। फ़ैन्नहुम हुज्जती अलैकुम, क्योंकि वो हमारी हदीस के रावी तुम पर हमारी हुज्जत हैं, व अना हुज्जतुल्लाह अलैहिम, और हम उन पर अल्लाह की हुज्जत हैं। तो इमाम ने ये सिलसिला दिया, उसी तौकी में रावी ने एक सवाल किया खुमस के बारे में, सवाल हम तक नहीं पहुँचे, कोई भी सवाल हम तक नहीं पहुँचा, हम सिर्फ इमाम के जवाब को देख कर कॉन्टेक्स्ट से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सवाल क्या था। क्यों? क्योंकि तौकियात में से अक्सर ऐसी हैं कि जिनके फ़कत जवाबात यानी जो इमाम की हदीस थी वो हम तक पहुंची, सवाल करने वाले के सवाल हम तक नहीं पहुंचे। तो इसी तौकी में आगे जाकर इमाम ने इस रावी के, इस सवाल करने वाले के किसी सवाल का जिसका ताल्लुक यकीनन खुमस से था, इससे ज़्यादा हमें उस सवाल के बारे में कुछ नहीं पता, इमाम ने उसे एक जवाब दिया। वो जवाब क्या, तवज्जो कीजिएगा इमाम के लफ्ज़ पर। इमाम से तौकी आई, इमाम फरमाते हैं कि वअम्मल खुमस, जहाँ तक खुमस की बात है, फ़कद उबीहा लिशियातिना, तो इसे मुबाह कर दिया गया है हमारे शियों के लिए, वजअलू मिन्हु फी हिल्लिन, और हमारे शियों के लिए खुमस को हलाल करार दिया जा चुका है,
हमारे शिया खुमस से रुखसत इन्हें दी जा चुकी है। कब तक? इला वक्ते ज़हूर अमरना, यहाँ तक के हमारा अम्र ज़ाहिर हो जाए। खुदा वंदे मुताल वक्त के इमाम के ज़हूर में ताजील फरमाए। हदीस वादे है, तर्जुमा आपने गौर किया, बात बहुत क्लियर कट है या नहीं है बादी उन नज़र में? बात तो बहुत वादे है, जहाँ तक खुमस की बात है हमारे शियाओं के लिए मुबाह कर दिया गया है, हलाल कर दिया गया है। कब तक? ज़हूर तक। तो गैबत में तो कोई खुमस नहीं हुआ। शुभा पेश करने वाला इस तरह से इस बात को आपके सामने रखेगा, चाहे बिल मुशाफा आपसे मुलाकात में आपको बताए या किसी YouTube की वीडियो में आपके सामने ये शुभा पेश किया जाए और किताबों के हवालों के अंबार लगा दिए जाएं। तवज्जो कर रहे हैं जी लोग, किताबों के मसादिर के अंबार लगा दिए जाए, फला जिल में भी है, फला जगह पर भी है, फला सफ़े पर भी है। हदीस आपके सामने आ गई, अब आइए ज़रा इसकी गहराई में उतरते हैं। सबसे पहली और बहुत अहम बात कि जवाब के एंगल को, जवाब किस बारे में है एग्जैक्टली, ये उस वक्त तक नहीं समझा जा सकता जब तक सवाल हमारे सामने ना हो। यानी क्या? यानी एक बार मैं आपसे पूछूं शहर कराची के बारे में आपकी क्या राय है, इजहार नहीं कीजिएगा, फकत पूछ रहा हूँ मिसाल के तौर पर। एक बार मैं आपसे पूछूं शहर कराची के बारे में आपकी क्या राय है, आपका एक जवाब होगा, और जिनका हाफजा याद तेज़ हो उनसे, उन्हें याद होगी, मिसाल पहुंच जाएंगे। एक बार मैं आपसे यही सवाल करूं मगर एक ख़ास वाक़े के बारे में, एक ख़ास, मसलन शहर कराची में 12 मई के दिन के बारे में आपकी क्या राय है? तवज्जो कर रहे हैं, एक बार सवाल उमूमी है, बहुत बड़े दायरे कार में, और एक बार एक ख़ास दिन, एक ख़ास मौरिद, एक ख़ास वाक़े के बारे में सवाल है। जवाब में फ़र्क होगा या नहीं होगा? तवज्जो कर रहे हैं, अगर मैं किसी की 12 मई के दिन के बारे में दी गई शहर कराची पर राय को उमूमी तौर पर शहर कराची पर दी गई राय बनाकर लोगों को सुनाऊं तो क्या ये अमानत होगी या नहीं होगी, क्या ये इंसाफ होगा या नहीं होगा? बात पहुंच रही है, बात वाजे कर पा रहा हूं किसी हद तक इंशाल्लाह, तवज्जो कर रहे हैं। तो पहली सबसे बड़ी मुश्किल तो यह है कि हमारे लिए यहां पर रावी का सवाल वाजे नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे कराइन हैं, कुछ ऐसे एंगल्स हैं जवाब में जिनसे हमें रावी के सवाल के बारे में कुछ बात समझ आ सकती है। पूरा सवाल तो नहीं पता हमें, मगर कुछ बात समझ ज़रूर आ सकती है कि क्या सवाल था और इमाम ने क्यों ये जवाब दिया। वो कब समझ आएगी? कि जब हम इस हदीस को मुकम्मल करेंगे, इस जुमले को कंप्लीट करेंगे। इमाम फ़कत ये कहकर खामोश नहीं हुए, जहाँ तक खुम उसकी बात है तो उसे हमारे शियाओं के लिए मुबाह कर दिया गया, उसे हमारे ज़हूर तक हलाल कर दिया गया। नहीं, इमाम ने रीज़न भी बताया, इमाम ने इल्लत और सबब बयान किया, जो आमतौर पे आपके सामने नहीं पेश किया जाएगा, या पेश किया जाए तो उसे वाजे नहीं किया जाएगा मुराद क्या है इमाम की, वो रीज़न क्या है, क्यों हमने तुम पर खुमस को मुबाह किया, क्यों खुमस को हलाल किया ज़माने ज़हूर तक। मौला ने एक रीज़न दिया, फरमाया ले तकीबा विलादत हूँ, हमने अपने शियों के लिए खुमस को मुबाह इसलिए किया ताकि उनकी विलादत पाकिज़ा हो जाए। वला तकबुत, विलादत ख़राब न हो जाए। क्या मतलब इस बात का? यानी मैं सवाल को और आसान करके पेश करूं कि अगर मेरे पास 100 रुपए बच रहे हैं तो उस 100 रुपयों का खुमस कितना होगा? 20 रुपए होगा। इस 20 रुपए को अदा करने या न करने से मेरी विलादत की पाकीज़गी का क्या ताल्लुक है? बात वाजे हुई, सवाल वाजे हुआ। यानी अब जब हमने रिवायत के इस आखिरी हिस्से को देखा तो बात बिल्कुल ही तब्दील हो गई। उलमा ने इस हदीस की तफसील बयान की, इससे मुराद समझाई,
क्यों क्यों समझाई, क्योंकि उलमा ही का काम है अइमा की रिवायात को परखना और उससे नताइज को निकालना, तमाम तर रिवायात को जमा करके। मेरे दोस्त नौजवान दोस्त, इस बात को याद रखिएगा, कभी किसी एक हदीस से आप कोई नतीजा अखज़ न कीजिएगा, ये मुमकिन नहीं है। क्योंकि एक ही बात, एक ही चैप्टर, एक ही मौजू के बारे में इमाम की कई रिवायात हुआ करती है। मैं बात को बहुत तेज़ी से आगे बढ़ाकर ख़त्म करूँगा। मुराद क्या है? हमने अपने शियों पर खुमस को मुबा कर दिया ताकि उनकी विलादत पाकीज़ा हो जाए, क्या मुराद है? उलमा ने बताया कि दर हकीकत खुमस जिन अशिया पर वाजिब होता है उनमें से एक तो हमारी सेविंग्स है जो हमने कमाया उसमें से जो बच गया, एक वो है जो समंदर से चीज़ निकाली जाए, एक वो है कि जो ज़मीन से मादिन निकाली जाए। मसलन एक मौरिद खुमस के वाजिब होने का वो माले गनीमत भी तो है कि जो मैदान जंग से मुसलमानों को हासिल होता था, कि जिसका अब तसव्वुर नहीं रहा, कि जिस कॉन्टेक्स्ट में आयत नाजिल हुई थी कि जंग के माले गनीमत से जंग के बारे में बात हो रही है, और फिर अल्लाह ने फरमाया था जो कुछ फ़ायदा हासिल हो जिसमें जंग का माले गनीमत यकीनन शामिल था, जो पिछले जुमे को हमने अर्ज़ किया था। जंग से जब मुसलमानों को माले गनीमत मिलता था वो दो तरह का होता था, एक उसमें सोने चांदी के सिक्के होते थे, माल होता था, और दूसरा गुलाम और कनीज होते थे कि जो उस फताशुदा इलाके से माले गनीमत के तौर पर उम्मत मुस्लिमा के पास आते थे। हुक्म खुदा क्या था कि जंग से जो भी माले गनीमत हासिल हो उसका खुमस इमाम का हक है, अल्लाह और रसूल का हक है। लेकिन मुसलमान हुक्मरानों ने माले गनीमत में से उस खुमस को नहीं निकाला, अल्लाह रसूल और इमाम का हक अदा नहीं किया। तो जब जब किसी माल पर खुमस आ जाए और जब तक हम खुमस ना अदा करें उस माल से, तो क्या उस माल में मेरे लिए तसर्रुफ जायज़ है? तवज्जो कर रहे हैं? नहीं, मेरे लिए उस माल को खर्च करना जायज़ नहीं है। मुश्किल क्या हुई? उस ज़माने का कल्चर था, इस्लाम ने उस कल्चर पर अहकाम जारी किए, ऐसे अहकाम कि जिनसे आहिस्ता आहिस्ता उस कल्चर को ख़त्म किया। वो कल्चर था स्लेवरी का कल्चर, ग़ुलामी और कनीज़ी का कल्चर। इस्लाम ने इसे अचानक ख़त्म नहीं किया क्योंकि लोगों की जड़ों में उतरा हुआ था। इस्लाम ने ऐसे अहकाम जारी किए, ये बिल्कुल डिफरेंट टॉपिक है। इस्लाम ने स्लेवरी को किस हिकमत के साथ ख़त्म कर दिया, यहाँ तक कि आज दुनिया में इस्लामी एतबार से ग़ुलाम और कनीज़ का कोई वजूद नहीं पाया जाता, मगर उस ज़माने में तो था। जब था तो लोगों को इजाज़त थी वो ताल्लुक के जो अपनी जौजा से रखे वही ताल्लुक कनीज से भी रखा जा सकता है। नतीजे में लोगों के यहाँ औलाद भी होती थी। अब इसके बारे में फिर का एक पूरा बाब कि अगर किसी शख्स के यहाँ उसकी कनीज से औलाद हो जाए तो कनीज उम्मे वलद कहलाती है और औलाद होते ही कनीज आज़ाद हो जाती है। इस्लाम ने इसका बड़ा गहरा रीज़न भी रखा। वो रीज़न ये था कि अगर इसे आज़ाद न किया जाए, अगर शरीय एतबार से ये आज़ाद न शुमारो, तो बाप के मरने पर ये मीरास के तौर पर बेटे के पास चली जाएगी, और ये मुमकिन नहीं है कि बेटे की माँ उसी की कनीज़ हो। इस्लाम ने एक हुक्म जारी किया कि जब भी किसी कनीज़ से किसी के हम विलादत हो तो विलादत होते ही कनीज़ आज़ाद हो जाएगी। ऐसी कनीज़ को उम्मुल वलद कहा जाता है फ़िक्ह की टर्म में, इस्तिलाह में। अब तवज्जो कीजिएगा, उम्मत मुस्लिमा बड़े ज़ोरों शोर से अपने आप को एक्सपेंड कर रही है। रसूल के बाद से सिलसिला शुरू है फतूहात का, और बनू उमय्या और बनू अब्बास के दौर में भी चलता रहा, आपसी झगड़े अपनी जगह, मगर एक्सपेंड किया जा रहा है हुकूमत इस्लाम को, इस्लामी सल्तनत को। जहाँ जाते जंग जीतते वहाँ से माले गनीमत मिलता, माले गनीमत में माल भी आता और ग़ुलाम और कनीज़ भी आते। वो ग़ुलाम और कनीज़ बाज़ारों में फ़रोख्त किए जाते, ख़रीदारों में आम लोग भी होते, अइमा के शिया और चाहने वाले भी होते। वो कनीज़ चाहने वालों के घर आती,
अब अगर उस कनीसे किसी चाहने वाले के हाँ किसी चाहने वाले किसी शिया बेटे की या बेटी की पैदाइश हो, मसला यह है कि इस ग़ुलाम और कनीज़ पर या इस पूरे माल पर हुकूमत की जानिब से खुमस नहीं दिया गया, नतीजा क्या होगा? इस तमाम माल में ग़ुलाम और कनीज़ में हर तरह का तसर्रुफ़ हराम है। जब हर तरह का तसर्रुफ़ हराम है तो जिसके घर उस कनीज से औलाद हो रही है वो औलाद भी मशकूक हो जाएगी। यहाँ चाहने वाले परेशान हुए कि बाज़ार में एक बार ग़ुलाम और कनीज आ जाए तो फ़र्क नहीं किया जा सकता कि कौन सी माल गनीमत के नतीजे में उम्मत मुस्लिमा को मिली है और कौन सी पहले से कनीज थी या किसी और ज़रिए से लाई गई। अब चाहने वाला एक कनीज को ख़रीद कर लाए, उससे उसके घर में औलाद हो जाए, बाद में मसलन उसे पता चले कि ये तो माल गनीमत के तौर पर लाई गई थी जिसका खुमस नहीं अदा किया गया, अब औलाद मशकूक हो जाएगी। यहाँ ये बात लोगों के लिए कंसर्न का बायस बनी। बात पहुँचा पाया मैं इंशाल्लाह अपने नौजवान दोस्तों के लिए? इंशाल्लाह किसी हद तक बात को वाजे कर पाया? यहाँ लोगों के लिए बात कंसर्न का बायस बनी कि मौला इस किस्म के मामलात में हम क्या करें। अब इस कॉन्टेक्स्ट के साथ दोबारा इस हदीस को पढ़िए। एक दुरूद पढ़िए मोहम्मद व आले मोहम्मद का। وَأَمَّا الْخُمُسُ فَقَدْ أُبِيحَ لِشِيعَتِنَا، جہاں تک اس قسم کے خمس کی بات ہے، پھر میں عرض کر رہا ہوں سوال ہم تک نہیں پہنچا مگر ہمیں جواب کے کانٹیکسٹ سے سمجھنا پڑے گا، جہاں تک خمس کی بات ہے ہمارے شیعوں کے لیے مباح کیا گیا ہے، ان پر حلال کیا گیا ہے۔ کب تک؟ وقت ظہور تک۔ کیوں؟ کیونکہ ظہور کے بعد سب دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا، حق اور باطل سب واضح اور جدا ہو جائے گا۔ کیوں حلال کیا گیا، کیوں مباح کیا گیا؟ لِتَطِيبَ وِلَادَتُهُمْ، تاکہ ہمارے شیعوں کے ہاں ہونے والی ولادتیں مشکوک نہ رہیں، وہ پاکیزہ ہو جائے۔ یعنی کیا؟ گھر میں آنے والی اس کنیز پر جو امام کا حق تھا، جو مال جو خمس واجب تھا، امام نے اسے مباح قرار دے دیا، اپنے اس حق کو وقتی طور پر معاف کر دیا تاکہ اس کے بطن سے چاہنے والے کے ہاں جو ولادت ہو وہ پاک و پاکیزہ ہو جائے۔ اور یہ در حقیقت اللہم صل علی محمد، اور یہ در حقیقت چاہنے والوں پر ائمہ کا ایک لطف تھا۔ اسی طرح بہت تیزی سے دو جملوں میں بات کر کے ختم کروں گا، اس قسم کی کچھ اور روایات، اس روایت کے بارے میں تو ہم نے ریزن پیش کیا نا، یہ تعلق رکھتی ہے مالی خمس سے نہیں، ان غلاموں اور کنیزوں سے، ان کنیزوں سے اسپیسیفکلی جو مال غنیمت کے نتیجے میں آتی تھی۔ کچھ ایسی روایات بھی ہیں جہاں مال کے بارے میں بھی امام نے فرمایا ہم نے اس پر سے تمہیں خمس کو معاف کر دیا۔ مراد کیا ہے؟ استاد الفقہا سید خوئی رحمت اللہ علیہ نے اس قسم کی روایات کی ایک توجیہ کی، وہ یہ کہ انسان کے مال پر خمس واجب ہے، یہ بات میں مانتا ہوں، میرا عقیدہ ہے، آپ مانتے ہیں، آپ کا عقیدہ ہے، لیکن جو مخالف ہے جس کا فقہ جعفری سے تعلق نہیں ہے وہ تو نہیں مانتا۔ تو اب مثلا اسے کوئی چیز تحفہ ملی اور اس نے اس کے ہاں خمس نکالنے کا تصور ہی نہیں ہے، اس کے پاس وہ چیز مثلا پڑی رہی، رکھی رہی، یہاں تک کہ سال گزر گیا اور اس کے بعد اس نے وہ چیز آپ کو دی، آپ جانتے ہیں اس چیز سے خمس جڑ چکا تھا، اس چیز سے امام کا حق جڑ چکا تھا جو یہ نہیں مانتا اور اس نے ادا نہیں کیا۔ اب آپ کے پاس وہ چیز آگئی، آپ کی ملکیت میں آگئی، آپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ آیا سب سے پہلے خمس نکالیں گے پھر استعمال کریں گے یا نہیں؟ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس قسم کے موارد میں، امور میں، امام نے اپنے چاہنے والوں کو، جب انہوں نے اپنا کنسرن شو کیا، چاہنے والوں نے سوالات کیا، مولا غیروں کی جانب سے چیزیں آتی ہیں، مال آتا ہے، ہمیں پتہ ہے اس نے خمس نہیں نکالا، آپ کا حق مال سے جڑا ہوا ہے، کیا حکم ہے؟ امام نے اس پر چاہنے والوں کو رخصت دی۔ غیر پر کے پاس مال تھا اس وقت خمس واجب ہوا، جب تمہارے پاس آ جائے تو اب تمہیں ادا نہیں کرنا،
जब तुम्हारे पास इस माल पर खुमस वाजिब होने की शराइत पूरी हो जाए तब अदा करना, उससे पहले तक उस शय पर तुम्हारे लिए खुमस माफ़ है। तवज्जो कर रहे, बात वाज़े हो गई। वगरना जब किसी चाहने वाले ने इमाम से पूछा मौला मुझ पर से खुमस को हटा दीजिए, मुतलकन उमूमी तौर पर हटा दीजिए, माफ़ कर दीजिए, इमाम रज़ा के जुमले तीन मरतबा तकरार करके इमाम ने फरमाया था कि ज़ुबान से तो हमारी मवद्दत के दावेदार हो मगर अल्लाह ने जिस माल पर हमारा हक रखा है वो हमें अदा करने पर आमादा नहीं हो, वल्लाहि ला नजअलुकुम फी हिल्लिन, खुदा की कसम हम अपना ये हक ये खुमस तुम पर हलाल नहीं करेंगे, वल्लाहि ला नजअलुकुम फी हिल्लिन, खुदा की कसम इसे तुम पर हलाल नहीं करेंगे, वल्लाहि ला नजअलुकुम फी हिल्लिन, खुदा की कसम हम अपना ये हक तुम पर हलाल नहीं करेंगे। उम्मीद है कि कुछ शुभात हम रद्द कर पाए हों, उनके इल्मी और नजरियाती रुदूद आपकी खिदमत में पेश कर पाए हों, और ये तमाम गुफ्तगू जो पिछले जुमे की गई इस जुमे की गई इस बात का बायस बनी हो कि अब हम मज़ीद एतिकाद और यकीन के साथ, मज़ीद पाबंदी के साथ इस शरई माली वाजिब और फरीज़े को अंजाम दे सकें। आखिर में परवरदिगार आलम से दुआ है बार इलाह हमारे इस उलूम आले मोहम्मद को सीखने को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा, इसके सदक़े हमारे सगीरा व कबीरा गुनाहों को मुआफ़ फरमा, हमारे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा, वारिस उलूम आले मोहम्मद फ़रजंद ज़हरा क़ायम आले मोहम्मद के ज़हूर में ताजील फरमा, हमें मौला के आवान व अंसार में शुमार फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। Thank you.